हाँ तो दोस्तों मैंने आपके लिए एक साइंस प्रोजेक्ट के लिए एक आरसी कार बनाई है, ये आपको लिए बहुत काम है। चलिए हेलो फ्रेंड्स, टेक्निकल स्टूडियो यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। चलिए फ्रेंड्स, एक साइंस प्रोजेक्ट के लिए आरसी कार बनाते हैं। ये आरसी कार रिमोट कंट्रोल होगी। इसके लिए आपको एक पीवीसी पाइप का टुकड़ा लेकर उसकी सीट बना लेनी है और स्केल की सहायता से इसकी अच्छी तरीके से मार्किंग कर लेनी है, जिससे कि ये इसका बॉडी अच्छी तरीके से बन सके और फ्रेम बन सके। ये देखिए 5 सेंटीमीटर का इसमें गैप दे दे के मैंने इसकी तिरछी कट कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मार्किंग के हिसाब से आप भी इसमें निशान लगा लेना है, जिससे कि ये कट सके। ये देखिए फ्रेंड्स, पीछे भी मैंने मार्किंग लगा दी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बॉडी बन रही है, इसलिए आप लोगों को अच्छी तरीके से वीडियो में ये देखते रहिए। ये फ्रेंड्स, देखिए इस तरीके से आप मैंने काट ली है। आगे की वीडियो आप लोग सुनते रहिए सॉन्ग के साथ। चलिए बने रहिए, मिलते हैं लास्ट में। चलिए फ्रेंड्स। मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
तो दोस्तों आप लोगों ने पीछे की वीडियो देख ली होगी। मैं इसकी अब इस कार की अच्छी तरीके से टेस्टिंग कराने वाले हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पीछे के व्हील अच्छी तरीके से काम कर रहे हैं और आगे का इंजन भी अच्छी तरीके से वर्क कर रहा है। अब आपको देखते हैं ये टेस्टिंग कराते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको ऑन कर दिया और रिमोट की सहायता से ये देखिए कितनी अच्छी तरीके से कंट्रोल हो रही है। आगे भी जा रही, पीछे भी, और लेफ्ट राइट भी मूवमेंट हो रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छी तरीके से वर्क कर रही है। आप भी इसको बनाना और अपने कॉलेज में काम करवाना। साइंस प्रोजेक्ट के बहुत काम आएंगे। रिमोट कंट्रोल का आपके लिए होगी। चलिए फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको हमारी आने वाली और भी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और हमारी वीडियो को आप सबसे पहले विजिट कर सकें और ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे